टोटल कैंसर केसेस में से 30% कैंसर केसेस सिर्फ टबैको कंज्यूम करने से होते हैं। और इसमें भी सबसे कॉमन है सिगरेट स्मोकिंग। एक स्मोकर और नॉन स्मोकर के लाइफ स्पैन का अंतर हम ऐसे समझ सकते हैं कि अगर कोई इंसान 30 साल की उम्र में 2 पैकेट सिगरेट डेली पीता हो तो उसकी उम्र 8 साल तक घट जाती है एक नॉन स्मोकर के कंपैरिजन में। सो से नो टू टबैको एंड स्टे हेल्दी।